हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आरिफ। आप देख रहे हो आरिफ रजा व्लॉग। ये वीडियो का पार्ट 3 है, जिसमें आप लोग देख सकते हो हम लोग ने आगे का भी काम कंप्लीट कर दिया है। बाकी ये भी नोजल लगा दिया है। अभी आपको पानी भी चालू करके दिखाएंगे। चैनल पे जो लोग नया हो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक कर देना। ऐसी वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दो। वीडियो देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। अभी आप लोग पानी की टेस्टिंग भी देख सकते हो, हम दिखाएंगे। देख सकते हो अभी पानी मस्त आ रहा है पानी बोरिंग से। बाकी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए बाय।